ऑस्ट्रेलिया का घना जंगल, सुबह का वक्त, एक मनोहर और शांत नजारा। फिर अचानक सुनाई देती है एक चेन सॉ की आवाज। ये कोई चेन सॉ की नहीं बल्कि एक लायर बर्ड है। ऑस्ट्रेलिया के जंगलों का यह पक्षी अपने अनोखे टैलेंट के लिए जाना जाता है। इसे दुनिया का बेस्ट मिमिक्री आर्टिस्ट कहा जाता है। ये पक्षी कार के अलार्म और ट्रक की हुबहू आवाज निकालता है, साथ में रोते हुए बच्चे की भी। चलो इसकी आवाज सुनाता हूँ। सबसे पहले कार अलार्म की, रोते हुए बच्चे की, कैमरा शटर की, लेजर गन की। इस अनोखे टैलेंट के कारण ये सिर्फ ऑस्ट्रेलिया में ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया में फेमस है। और तो और इसे टीवी शो और फिल्मों में भी दिखाया गया है। आपको यह पक्षी कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।